बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। इब्तिदा है रब्बे ज़ुल जलाल के बाबरकत नाम से। आज हम बनाने जा रहे हैं लेमन ग्रास टी। बहुत ही आसान और टेस्टी किस्म की रेसिपी है और ये कहवा आप घर में आसानी से बना सकते हैं। फैट बर्निंग के लिए और खाने को हज़म करने के लिए ये कहवा बहुत ही मुफीद है। इसे बनाना नहायत ही आसान है और चंद ही मिनटों में ये कहवा तैयार हो जाता है। कहवा बनाने के लिए सबसे पहले हम 2.5 कप पानी लेंगे, इसे बॉईल कर लेंगे। जितने में हमारा पानी बॉईल होता है इसके अंदर कुछ टुकड़े हम अदरक के ऐड करेंगे। अदरक का आप एक बड़ा टुकड़ा या छोटे छोटे टुकड़ों में आप अदरक को काट लें, वो ऐड कर सकते हैं। हम इसके अंदर छोटे छोटे 3 टुकड़े अदरक के शामिल करेंगे। 2 कप कहवा बनाने के लिए 2.5 कप पानी यूज़ होगा। सबसे पहले इसके अंदर अदरक के छोटे छोटे 3 टुकड़े शामिल करेंगे। अदरक शामिल करने के बाद इसके अंदर 1 टुकड़ा सिनेमन स्टिक का जाएगा, यानी कि दालचीनी का टुकड़ा डालेंगे। तीन चम्मच चीनी के डालेंगे और 3 टीस्पून है, डिपेंड करता है। अगर आपको कहवा मीठा नहीं चाहिए या आप इसकी जगह शहद भी इस्तेमाल कर सकते हैं या इस स्टेप को स्किप भी कर सकते हैं। क्योंकि हम कहवा मीठा बना रहे हैं इसलिए 3 चम्मच हमने चीनी शामिल की है। 3 अदद इलायची शामिल की है और इलायची को आपने बीच में से तोड़ लेना है। ये तीनों चीज़ें शामिल करने के बाद इसके अंदर चुटकी भर नमक जाएगा। इन सारी चीज़ों को डाल के हमें कहवे को अच्छी तरह उबाल लेना है। इस पानी को हमने प्रॉपर बॉईल करना है और इस बात का ख्याल रखना है कि 2.5 कप पानी यूज़ करेंगे तो 2 कप पानी बचेगा, यानी कि आधा कप जो है वो बॉईल होने में इसका एवापोरेट हो जाएगा। जब अच्छे से पानी उबल जाए तो इसके अंदर लेमन ग्रास टी शामिल करेंगे। 2 टीस्पून इसके अंदर लेमन ग्रास टी जाएगी। लेमन ग्रास के 1 चम्मच हमने पिछला हिस्सा, जबकि 1 चम्मच हमने उसके पत्ते यूज़ किए हैं। अगर आपके पास पत्ते मौजूद ना हो तो आप नॉर्मल लेमन ग्रास टी भी बना सकते हैं, उससे भी सेमी इफ़ेक्ट आता है और सेमी टेस्ट आता है। 2 चम्मच लेमन ग्रास टी शामिल करने के बाद आंच को बिल्कुल स्लो कर लेंगे और इसे ऊपर से कवर कर देंगे। ऊपर से कवर करके इसे 3 मिनट के लिए हमने लो फ्लेम के ऊपर पकाना है। बिल्कुल लो फ्लेम के ऊपर इसे पकाएंगे और 3 मिनट के बाद फ्लेम को ऑफ करेंगे, ढक्कन हटाएंगे और हमारा कहवा रेडी है। जैसा कि आप देख सकते हैं बहुत ही ज़बरदस्त कलर नज़र आ रहा है। इसी तरह इसका टेस्ट भी बहुत ही नाइस होता है। आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिए। उसके बाद इसे हम कप्स के अंदर निकालेंगे और इसके ऊपर आप थोड़ा सा लेमन स्क्वीज़ कर सकते हैं, उससे टेस्ट और नाइस हो जाता है। हम छोटे छोटे लेमन के स्लाइसेस काट के कप्स के ऊपर लगाएंगे और फिर उसके बाद इन्हें कप में डिप कर लेंगे। एक बात का ख्याल रखना है कि जब इसके अंदर लेमन स्क्वीज़ करते हैं तो कलर इसका लाइट हो जाता है, इसलिए अगर आपने कलर डार्क रखना है तो इसके ऊपर लेमन स्क्वीज़ करने के बजाय इसके साथ सर्व करें। मज़ेदार कहवा रेडी है। दिखने में बहुत ही ज़बरदस्त और पीने में बहुत ही टेस्टी होता है। एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए। उम्मीद है कि आपको रेसिपी अच्छी लगी होगी। अगर रेसिपी अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर कीजिए और कमेंट्स करना मत भूलिए। मज़ीद रेसिपीज़ के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। दुआओं में याद रखिए। शुक्रिया। अल्लाह हाफ़िज़।